वैक्स कैसे लगा सकते हो और इसे स्ट्रेट पार्ट कैसे कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आपको ज़रूरत होगी एक ऐसे कोम की या कोई भी कोम की गैट्सबी हेयर वैक्स। स्टार्ट करते हैं। दूसरे वीडियो में बताते होंगे कि इतना लो पाम पे ये करो, लेकिन नहीं, फर्स्ट इतना लेना है, ऐसा लगाना है, फिर उसको ऐसा प्लस के डायरेक्शन में ऐसा घसीटना है, फिर रोल करना है, रोल करना है, करना है। सिर्फ बाल के इतने हिस्से में लगाना है, सिर्फ इतने से हिस्से में, पीछे नहीं लगाना। तो ऐसा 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 लगाना है। उसके बाद ये करना है, कोम लेना है, ऐसा पकड़ना है, यहाँ से इसको या ये साइड में लेके जाओ, ऐसा ये साइड में लेके जाओ, ऐसा पीछे से, फिर यहाँ, फिर यहाँ, और यहाँ से ऐसा ऐसा ऊपर की तरफ, फिर लास्ट स्टेप यहाँ, फिर पीछे का ऐसा, और फिर ऐसा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि देखा आपने कि मेरे बाल कैसे थे और अब कितने स्ट्रेट हो चुके हैं। तो आप भी घर पे ट्राई करना अगर आपके पास गैट्सबी का हेयर वैक्स है तो। ये और ऐसे खड़े करने के लिए सिर्फ ग्रे कलर का वैक्स ही चलेगा, गैट्सबी का हेयर वैक्स ये वाला।